तो गाइस टायर पंचर हो गया आज तो चेतक किंग का है। देखो गाइस कैसे बोल रहा है, देखो हमारा रोहित देखो हो रहा है। इसको उधर की साइड को पिंग लगानी है। टाकलेलं जावं हाँ टाकलेलं जात है ना, हमारा ध्यान चुका तो भाई जी देखो कितना टाइम हो चुका है, तब भी हम इसका काम कर रहे हैं। और रोहिदास भाई भी इधर 90 मार के पे ये देखो बहुत पसीना गिर रहा है उनका। तो चलो गाइस फाइनली खुल गए टायर, उतार लो गाइस। तो गाइस बहुत देर हो चुकी है, देखो गाइस हम भी आ गए इधर टायर लेके, रोहिदास भाई इधर है। चलो गाइस हम चलते हैं। तो चलो गाइस तो हेलो गाइस, तो हम आ गए इधर। देखो गाइस नाइट के 10 बज रहे और हम ट्रैक्टर का टायर ये देखो गाइस पंचर बना के लाए इधर से अगले वाले गांव में से। तो चलो गाइस आज अभी हम जाने वाले घर पे, अब अभी लगा देंगे और देखेंगे कि ट्रैक्टर सही हुआ या नहीं। तो चलो गाइस चलते। ओनर मिला कशा पकडायचं, अशा पकडायचं टाईप करायचं, अशा पटली आहे पाना का तर ठीक आहे. चालू